So hi everyone and welcome back once again to the channel. So as you all know guys, the NABARD grade A examination is round the corner and we can expect the notification very soon. Now this video is about the mistakes that you guys are doing right now. So many messages I am receiving from students, whether on Telegram or on Instagram. The people are asking this question, that question. They are not asking the relevant question. I don't understand why they are not asking doubts from any government schemes, why they are not asking doubts from any particular news, why they are not asking doubt from ARD section, why they are not asking doubt from ARD current affairs. They are asking such questions like when will notification be out, from where should we start, from when I should start. So yaar, why are you asking these questions? So from all such messages and from all such queries, I have identified 5 mistakes that you guys are doing right now for the NABARD grade A examination that can come anytime, right? So let's talk about those 5 mistakes that you guys are doing. Please don't do that. And the very major mistake that you guys are doing is that you guys are waiting for the notification. Please don't do that. Please don't do that. Don't wait for the notification. Before notification, you are enjoying like these people. ठीक है, लेकिन आपके बीच में ही कुछ लोग ऐसे होंगे जो चुपके से प्रिपरेशन कर रहे होंगे एंड दे विल डेफिनेटली हैव द एज जब एग्जाम का नोटिफिकेशन आ जाएगा. जब एग्जाम का नोटिफिकेशन आता है देन व्हाट हैपेंस इज दैट पीपल स्टार्ट बर्निंग देयर मिडनाइट ऑयल. 12-12 घंटे पढ़ रहे हैं. दे आर स्टडिंग फॉर 12 आवर्स, 14 आवर्स, 16 आवर्स अ डे एंड दैट इज एक्चुअली नॉट रिक्वायर्ड फॉर दिस एग्जामिनेशन इफ यू हैव स्टार्टेड प्रिपरेशन फ्रॉम राइट नाउ. आप ऐसा कर क्यों रहे हो? Why are you waiting for the notification? See, you know the notification will come or not? Definitely you know this. So if you know the notification will come, then why are you waiting for the notification? जब आपको पता है भाई कि notification आएगा, तो किस बात का इंतजार है आपको, ये बताओ. अगर हाँ, अगर कुछ uncertainty होती कि यार आएगा या नहीं आएगा, if there would be any uncertainty that whether the notification will come or not, then in that case ठीक है, आपका इंतजार करना बनता है. But वी नो हर साल आता है, इस साल भी आएगा और अगले 1-2 महीने में, 3 महीने में आ ही जाएगा. देन वाई आर यू वेटिंग फॉर द नोटिफिकेशन? ठीक है, वाई आर यू कीपिंग द टास्क आफ्टर दैट यू विल डू आफ्टर द नोटिफिकेशन? उसके बाद फिर बचता 1 महीना है, फिर उसमें आपके बाद आप हमारे पास मैसेजेस आते हैं दैट क्या 1 महीने में प्रिपरेशन हो सकती है? भाई नहीं हो सकती 1 महीने में प्रिपरेशन. लेट मी टेल यू दिस, अगर 1 महीने में प्रिपरेशन होती ना तो फिर क्या ही बात होती, राइट? सो प्लीज डोंट वेट फॉर द नोटिफिकेशन गाइड. Start from today. I have started the government scheme live session. I have started the ARD current affairs session. Suraj sir has started with the NABARD ARD live sessions in the ARD course. Then why are you waiting? And what are you waiting for, by the way? Right? This is a very major mistake, guys, that you are doing. Exam ke baad is tarike ki halat, notification ke baad is tarike ki halat ho jati hai tumhari, is bacche ki tarah. Aisa mat karo. That is not required at all. Right? You are a graduate person. I believe कि आप समझदार हो, you are a well educated person, तो ये basic सी चीज आपको समझ में आनी चाहिए. And I request you guys कि please don't wait for the notification, just start from today. Number 1. Number 2, over confidence है भाई, हम में से कुछ लोग ऐसे हैं. अच्छा, एक student का message आया था मेरे पास कि आप बार बार कहते हो कि don't wait for the notification, मैं तो 1 महीने में पढ़ के निकाल लूंगा. Exactly यही words थे student के, exactly the same words. मैं नाम नहीं लूंगा of course यहाँ पे student का. तो मैंने उसको यही बोला था भाई कि डोंट बी लाइक पू, कि जिसने, कौन है ये जिसने दोबारा मुड़ के मुझे नहीं देखा. इतना ओवर कॉन्फिडेंस अच्छा नहीं है ब्रो, क्योंकि बड़े बड़ों की हवा निकलते हमने देखा है. सो प्लीज डोंट गेट इनटू दिस ट्रेंच ऑफ ओवर कॉन्फिडेंस. इट विल डेफिनेटली लीड टू द फेलियर, राइट? इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस कभी भी अच्छा नहीं होता है, आप सबको पता है, बट फिर भी मुझे बताना पड़ रहा है, राइट? So please don't get overconfident here. Start your preparation from today with a perfect plan. Anu sir has provided so many plans to you. ठीक है, in future मैं भी आपके सामने एक NABARD के लिए एक proper comprehensive plan लेके आऊंगा. So there are various plan and you are a well educated person. I am repeating this, so you can yourself make a plan for upcoming 3 months that okay, this is my plan and I will stick to this. Please don't wait for the notification under this cloud of overconfidence, right? बहुतों की धज्जियां उड़ी हैं इससे. Then the third mistake you are doing is multiple sources. People are confused that what they should follow, from where they should do. See, if it is a competitive examination, it is a competitive examination and there is no defined source.
ठीक है, नो वन कैन से कि अगर 50 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 50 क्वेश्चन मेरे कराए हुए आएंगे, नो वन कैन से। और अगर कोई ऐसा कह रहा है तो आपसे झूठ बोल रहा है भाई साहब, ठीक है। इफ एनी वन इज सेइंग यू दिस दैट ऑल द क्वेश्चंस विल कम फ्रॉम माय नोट्स और माय लेक्चर्स, देन दैट पर्सन इज अ बिग लायर, इज अ बिग लायर। सो यू हैव टू आइडेंटिफाई द सोर्सेज, ठीक है, एंड स्टिक टू दैट सोर्सेज। हैव फेथ ऑन योर टीचर्स, वट एवर टीचर, चाहे वो मैं हूं या किसी और चैनल पे है या किसी और इंस्टीट्यूट में है, नो प्रॉब्लम्स। यू जस्ट हैव टू आइडेंटिफाई, फर्स्ट यू गो थ्रू द पास्ट ईयर पेपर्स, देन यू आइडेंटिफाई द टॉपिक्स, एंड देन यू कैन अकॉर्डिंगली आइडेंटिफाई द सोर्सेज। दैट्स इट, इट्स वेरी इजी टास्क। व्हाई आर यू गोइंग फॉर मल्टीपल सोर्सेज? द लॉस ऑफ मल्टीपल सोर्सेज गाइज इज दैट यू वुड नॉट बी एबल टू रिवाइज दोज थिंग्स। अगर आप रिवाइज नहीं कर पाओगे तो मल्टीपल सोर्सेज पढ़ने का फायदा नहीं। लाइक आपने वो डायलॉग सुना होगा कि मुझे एक किक से डर नहीं, एक 10,000 किक से डर नहीं लगता जो एक बार प्रैक्टिस की गई है, एंड आई एम अफ्रेड ऑफ दैट वन किक ऑफ वन मूव दैट इज बीइंग प्रैक्टिस्ड 10,000 टाइम्स। दैट इज द सेम विद दिस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन ना। और इतना कैसे कर पाओगे? पॉसिबल ही नहीं इतना करना, राइट। एंड नाउ इफ यू आर गाइज इग्नोरिंग द करंट अफेयर, देन लेट मी टेल यू दिस, करंट अफेयर इज योर मॉर्निंग, करंट अफेयर इज योर आफ्टरनून, करंट अफेयर इज योर इवनिंग, एंड करंट अफेयर इज योर नाइट। करंट अफेयर, मेक करंट अफेयर्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, ओनली देन अ पार्ट ऑफ योर लाइफ, ओनली देन यू वुड बी एबल टू टैकल द करंट अफेयर इन योर एग्जामिनेशन। करंट अफेयर इज नॉट लाइक कि भाई किताब उठाई और पढ़ना शुरू करा, रटना शुरू करा, ठीक है, दिस इज ऑल्सो अ वे टू स्टडी द करंट अफेयर्स, बट मेक इट अ पार्ट ऑफ योर लाइफ। चल रहे हो कहीं पे HDFC बैंक देखा, उसके पोर्टल रिवाइज कर लिए, ठीक है। चल रहे हो कहीं पे कोटक महिंद्रा बैंक देखा, उसके पोर्टल रिवाइज कर लिए। चल रहे हो कहीं पे नाफेड का ऑफिस देखा, उससे रिलेटेड चीजें रिवाइज अपने दिमाग में कर ली। कहीं जा रहे हो ट्राइफेड दिख गया, उसके नाम से जो भी इनिशिएटिव है वो रिवाइज कर लिए। सो दिस वे यू हैव टू रिवाइज द करंट अफेयर्स, राइट। सो मेक करंट अफेयर्स द पार्ट ऑफ योर लाइफ, प्लीज डोंट इग्नोर करंट अफेयर्स, बिकॉज बिना करंट अफेयर के तो बाबू कुछ नहीं हो सकता। बिना करंट अफेयर के नबार्ड ग्रेड नहीं लिख लेगा, मैं लिख देता हूं ये बात, नहीं निकलेगा। यू विल नॉट गेट पास, योर एग्जाम विल नॉट गेट क्लियर्ड इफ यू आर इग्नोरिंग द करंट अफेयर्स, ओके। एंड फाइनली द मिस्टेक नंबर 5, यू आर नॉट रिवाइजिंग इट, यू आर नॉट रिवाइजिंग इट। व्हाट यू आर डूइंग इज यू हैव फॉलोड द मल्टीपल सोर्सेज, यू आर जस्ट कीपिंग ऑन, यू आर जस्ट रीडिंग दोज मल्टीपल सोर्सेज एंड यू आर नॉट रिवाइजिंग इट, एंड द रिजल्ट वुड बी दैट जो आपने आज पढ़ा होगा आफ्टर 1 month इट विल अगेन बिकम जीरो। यू वुड हैव टू रीड इट अगेन, यू वुड हैव टू स्टडी इट अगेन, देन वो पिछला वाला भी टाइम वेस्ट हुआ और आगे वाला भी टाइम वेस्ट हुआ। सो मेक योर प्लान इन सच ए वे दैट यू गिव इनफ टाइम फॉर रिविजन, बिकॉज बिना रिविजन के तो भाई साहब कुछ नहीं हो सकता। एग्जाम केवल 3 ही चीजों से निकल सकता है साहब, एंड दैट इज रिविजन, रिविजन एंड रिविजन, देर इज नो अदर वे आउट। इफ समवन इज टेलिंग यू द ट्रिक्स टू रिमेंबर द करंट अफेयर, द गवर्नमेंट स्कीम, देर इज नो यूज ऑफ दैट, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू रिमेंबर द ट्रिक्स एज वेल ना, देन वाई आर यू नॉट फोकसिंग ऑन द रिवाइजिंग द कंटेंट रादर देन रिवाइजिंग द ट्रिक्स, रिवाइज द कंटेंट, दैट्स इट। एंड दैट इज द गुरु मंत्र फॉर एनी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन, नॉट ओनली फॉर नबार्ड ग्रेड ए, एनी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन। ऑल राइट गाइस, सो दीज आर द 5 मिस्टेक्स आई कैन सी दैट यू गाइज आर डूइंग, एंड दैट इज वाई आई हैव टेकन दिस सेशन। देर वॉज नो यूज ऑफ दिस सेशन, बट क्योंकि मेरे पास इतने सारे उल्टे सीधे मैसेजेस आ रहे थे, not only with me, with Anuj sir on the official Telegram channel as well, group as well, ठीक है, so that is why I have identified these 5 mistakes that you guys are doing। अगर अब भी आंखें नहीं खुली हैं तो प्लीज उन आंखों को खोलिए और प्लीज इन चीजों के चक्करों में मत पड़ो। डोंट वेट फॉर द नोटिफिकेशन, दिस इज अ वेरी बिग मिस्टेक दैट यू गाइज आर डूइंग राइट नाउ। बार बार एक ही सवाल आता है कि कब आएगा नोटिफिकेशन, कब आएगा? अरे जब आएगा जब आएगा, आप अपना काम करिए ना, यू जस्ट डू योर वर्क, let them do their work, that's it। all right, and let me announce you once again that we are out with the live course of NABARD, where Suraj sir has started the sessions of ARD and very holistically he is covering the ARD part, and ESI part will also be started by Anuj sir from 15th of July, and if you want to enroll in this course you can visit anujjindal.in। all right guys, so that's it, yahi tha aaj iske is session mein, and I believe ki ye 5 mistake aap ab log nahi karenge। All right, so thank you so much for watching. Goodbye, take care, and God bless.